رمضان يدنو يا سعادة خافقي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة من ذلك من آيات الله. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو چیک کرنے کے لیے مشرکین مکہ نے یہود سے تین سوال لیے تھے. جب انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ سوال پوچھے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کل بتاؤں گا اور انشاءاللہ نہیں فرمایا. 15 دن تک وہی رکی رہی، کوئی جواب نہیں آیا. مشرکین مکہ ہمارے نبی کو بہت برا بھلا کہتے رہے، اللہ تعالیٰ دیکھتے رہے، لیکن اللہ تعالیٰ کا نظام ہے کہ جیسے اللہ تعالیٰ یہ چاہتے ہیں کہ انسان کا اعتقاد توحید کا ہو، ایسے ہی اللہ تعالیٰ یہ چاہتے ہیں کہ بندہ زبان سے بھی اس کا اقرار کرے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں تو یہی تھا کہ اللہ تعالیٰ بتائیں گے تو آگے بتاؤں گا، لیکن زبان سے کہنا ضروری ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی کے لیے یہ حالات پیدا فرمائے تاکہ امت کو تنبیہ ہو کہ جب کبھی بھی کوئی کام کریں تو اپنی طاقت کے بل بوتے پہ نہ کریں، بلکہ ہمیشہ جس کام میں بھی لگیں اس میں یہ ذہن میں رکھیں، یہ اعتقاد رکھیں، یہ عقیدہ رکھیں کہ کوشش تو کروں گا لیکن ہوگا تب جب اللہ چاہے گا. اس لیے مسلمان کو چاہیے کہ ہمیشہ اپنے ہر کام میں اس بات کو ضرور شامل کرے، عربی میں کہے انشاءاللہ یا اپنی زبان میں کہے کہ اگر اللہ نے چاہا، لیکن اپنے ہر کام کو اللہ کی مرضی کے ساتھ معلق کرنا چاہیے. اصحاب کہف کے بارے میں مشرکین مکہ نے ہمارے نبی سے پوچھا، 15 دن کے بعد جب وحی آئی تو اس میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ اصحاب کہف کون تھے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ام حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا، کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ اصحاب کہف
और असहाबे रकीम ये हमारी निशानियों में से अजीब निशानी है? नहीं, हमारी तो इससे भी बड़ी बड़ी निशानियां हैं जो तुम्हारे सामने मौजूद हैं, लेकिन तुम उसको इग्नोर कर रहे हो, उससे लापरवाही इख्तियार कर रहे हो। बहरहाल तुमने पूछा है तो हम तुम्हें बता देते हैं कि असहाबे कहफ कौन थे। असहाबे कहफ ये नौजवानों की एक जमात थी, कहफ वाले। कहफ कहते हैं गार को, यानी वो लोग जो ईमान को छुपाने के लिए गार में जाकर छुप गए थे, ईमान को बचाने के लिए गार में जाकर छुप गए थे, उनको असहाबुल कहफ कहते हैं। ये जो असहाबे कहफ का वाक़या है, ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की शरीयत के ज़माने का वाक़या है। हमारे नबी की पैदाइश से तकरीबन 350 बरस पहले का ये वाक़या है, ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के तकरीबन 200 बरस बाद का, हमारे नबी की पैदाइश से तकरीबन 350 साल पहले का वाक़या है। और वाक़या ये है कि रूम की तरफ एक बस्ती थी, एक इलाका था, एक शहर था, उसका नाम था अफसोस। उसका एक बादशाह था, वो बादशाह बुत परस्त था, खुद भी बुत परस्ती करता था और अपनी पब्लिक को भी ज़बरदस्ती वो बुत परस्ती पे डालता था। उसकी जो कौम थी वो ईसा अलैहिस्सलाम की शरीयत को मानने वाली थी, लेकिन वो बादशाह चूंकि मुशरिक था तो वो ज़बरदस्ती उनसे शिर्क करवाता था। चुनाचे उन्होंने साल के अंदर एक दिन मुकर्रर कर रखा था, एक जैसे हमारे यहाँ ईद होती है ऐसे ही उन्होंने एक दिन मुकर्रर कर रखा था। सारे एक जगह जमा होते थे, वहाँ मूर्तियाँ रखी होती थीं, सब जाके उसकी पूजा पाठ करते थे और ये बादशाह की तरफ से हुक्म था। चुनाचे उसी दिन जब सारे इलाके के लोग वहाँ बुतों को पूजने के लिए गए तो एक नौजवान के दिल में अल्लाह ने डाली, किसी ने दावत नहीं दी उसको, किसी ने समझाया नहीं, उसके दिल में आई कि ये जो हमारी कौम अपने हाथ के तराशे हुए बुतों को पूज रही है ये तो गलत है, इसको तो अक्ल ही तस्लीम नहीं करती। इबादत तो उस ज़ात की होनी चाहिए कि जिसने इस कायनात को बनाया, जो अकेली ज़ात है उसको पूजना चाहिए, उसकी इबादत करनी चाहिए। चुनाचे दिल में ये ख्याल आते ही उसकी तबीयत में बुत परस्ती से बेजारी पैदा हुई और कौम लगी हुई थी बुतों को पूजने। ये एक नौजवान वहां से उठ के दूर जाकर एक दरख्त के नीचे जाके बैठ गया। थोड़ी देर के बाद अल्लाह की शान एक और नौजवान के दिल में यही बात आई, वो भी वहां से उठ के वो भी जाके दरख्त के नीचे बैठ गया। एक और नौजवान के दिल में आई, वो भी इसी तरह उठ के जाके बैठ गया। एक और नौजवान के दिल में आई, वो भी इसी तरह जाके उठ के बैठ गया। एक और नौजवान के दिल में आई, वो भी इस तरह उठ के जाके बैठ गया। तो इस तरह चंद नौजवान जाके एक दरख्त के नीचे बैठ गए। अब बैठे हुए हैं और खामोश हैं, इसलिए कि अपनी बेजारी की वजह और अलहदगी की वजह तो जाहिर कर नहीं सक रहे बादशाह के खौफ से। अगर हमने वजह को जाहिर कर दिया और दूसरे किसी और वजह से यहाँ बैठे हुए तो जाके बादशाह को बताएंगे, बादशाह मरवा देगा। अब खामोश बैठे हैं। काफ़ी देर जब इनको खामोशी में गुजर गई तो इनमें से एक बोला कि भाई हम जो यहाँ दरख्त के नीचे आके जमे हुए हैं तो इसकी कोई वजह है, बगैर वजह के यहाँ नहीं बैठे हम। जब उसने यूं कहा तो उनमें से एक ने हिम्मत करके कही दिया, उसने कहा वजह यही है कि हमें अपनी कौम का तरीका अच्छा नहीं लगता, हमारी अकल को ये तरीका अच्छा नहीं लग रहा कि ये अपने हाथों से बुतों को तराशते हैं और फिर जाके इनके सामने सजदे करना शुरू कर देते हैं। भाई इबादत तो उस ज़ात की होनी चाहिए जो सारी कायनात का बनाने वाला है, जो बनने में हमारा मोहताज है, उसकी इबादत कैसे की जाएगी। जब एक ने अपने होंठों से मुहर को तोड़ा और अपने कौम से अलहदा होकर दरख्त के नीचे बैठने की वजह बताई तो औरों को भी हिम्मत हो गई और उन्होंने भी यही बताया। चुनाचे इन्होंने आपस में मशवरा किया कि भाई हमें अपनी कौम का साथ देने की बजाय हमें अपनी कोई जगह मुकर्रर करके अकेले वहदहू ला शरीक लहू की इबादत करनी चाहिए। चुनाचे इन्होंने एक जगह आपस के मशवरे से मुतय्यन कर ली और वहाँ बैठ के इन्होंने इबादत करना शुरू कर दी।
लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इनकी बात लीक हो गई और बादशाह तक पहुंच गई। जब बादशाह तक पहुंची तो बादशाह ने इनको बुलवा लिया। इनको जब बुलवाया तो बादशाह ने पूछा कि भाई मैंने सुना है कि तुम अपने आबाओ अजदाद के दीन से हट गए हो, जो दीन हम बताते हैं उसको तुमने छोड़ के कोई और दीन इख्तियार कर लिया है। तो उन नौजवानों को अल्लाह ने बादशाह के सामने हिम्मत और जुर्रत दे दी और इतनी उनको हिम्मत हुई कि वो बादशाह के सामने खड़े होकर कहने लगे, रब्बुनल्लाह, आप जिन बुतों की इबादत का हुक्म देते हैं ना, वो तो हाथ के बने हुए हैं, वो तो इस लायक नहीं है कि उनकी इबादत की जाए। हम तो उस जात की इबादत करते हैं जो ज़मीन आसमान का बादशाह है। बादशाह ने कहा कि मुझे ये तुम्हारी बात पसंद नहीं है, अगर तुम इस बात से बाज ना आए तो मैं तुम्हारी गर्दन उड़वा दूंगा, लेकिन चूंकि तुम नौजवान हो और मुझे अच्छे लग रहे हो इसलिए मैं तुम्हें कत्ल करने में जल्दी नहीं करूंगा, तुम्हें चंद दिन की मोहलत है, जाके सोचो, अगर तुम बाज ना आए तो मैं तुम्हारी गर्दन उड़वा दूंगा। चुनाचे इन्होंने आपस में जाके मशवरा किया और कहने लगे, अल्लाह के फजल से बादशाह ने तो हमें मोहलत दे दी है, इस मौके से फ़ायदा उठा के अब हमें इस बस्ती को छोड़कर किसी ऐसी जगह जाना चाहिए जहां हमारे ईमान की हिफाजत हो। चुनाचे ये आपस में, पांच तो पहले ही थे, आपस में मशवरा करके जब ये अपनी बस्ती से निकलने लगे तो बस्ती से बाहर एक बकरियां चराने वाला चरवाहा भी खड़ा हुआ था। उसने जो देखा कि ये पांच आदमी सामान उठाए हुए पता नहीं कहाँ जा रहे हैं, तो उसने कहा, भी आप कहाँ जा रहे हैं, क्या मसला है? तो उन्होंने बता ही दिया उसको कि हमारा ईमान अल्लाह की ज़ात पर है, यहाँ का जो बादशाह है उसका नाम दिक्यानूस था, बादशाह का नाम, ये जो दिक्यानूस है ये हमें ज़बरदस्ती कर रहा है कि तुम बुतों की परस्तश करो, तो हमने तो नहीं मानना। चुनाचे बकरियों के चरवाहे ने कहा, मुझे भी यही चीज़ अच्छी लगती है। चुनाचे वो भी उनके साथ हो लिया और बकरियों को वहीं छोड़ दिया। बकरियों के साथ एक कुत्ता भी था, बकरियों के साथ एक कुत्ता होता है भेड़िए को भगाने के लिए, बकरियों की हिफाजत के लिए। जब ये छः चलने लगे तो वो कुत्ता भी इनके साथ हो लिया और चलते चलते दूर दराज एक गार में जाकर ये लोग लेट गए। और जब ये जाके लेटे तो इनको आँख लग गई और 309 साल तक वो लेटे रहे, 309 बरस तक वो लेटे रहे, मरे भी नहीं और आँख भी नहीं खुली। इन 309 साल के अंदर न इनको भूख लगी, न इनको प्यास लगी, न ज़मीन ने इनको खाया, न कोई भेड़िया सांप बिच्छू आया, सही सलामत। और ऐसे ऐसे 309 साल के बाद जब ये जागे तो ऐसे महसूस हो रहा था जैसे हम चंद घंटे सोए हैं। ये असहाबे कहफ का वाकया है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, जब कुछ नौजवानों ने गार में जाके पनाह पकड़ी और वो कहने लगे, ए अल्लाह तू हमें अपनी तरफ से रहमत अता फरमा और हमारे लिए कोई सही रास्ता हमारे लिए मुहैया फरमा। अल्लाह ताला फरमाते हैं, फदरबना अला आदानहिम फिल कहफ सनीन अददा, हमने उनके कानों पे थपकी दे दी जबकि गार में सो रहे थे और इसमें उनको बहुत सारे साल गुजर गए। फिर हमने उनको उठाया ताकि हम जाने कि इनमें से कौन ऐसा है कि जो अपने ठहरने की मुद्दत को सही बताता है। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं, हम तुम्हें उनका किस्सा सुनाएंगे सही सही, बेशक वो एक जवानों की जमात थी जो अपने रब पर ईमान लाए और हमने उनका ईमान बढ़ा दिया, उनकी हिदायत को बढ़ा दिया और उनके दिलों को मजबूत कर दिया। जब वो बादशाह के सामने खड़े हुए और कहने लगे, रब्बुना रब्ब समावात वल अर्द, हमारा परवरदगार वो है जो ज़मीन आसमान का परवरदगार है, हम उसके अलावा किसी माबूद को नहीं पूजेंगे, अगर हमने किसी और माबूद को पूज लिया तो ये तो हमने अक्ल से दूर बात कह दी। फिर आपस में कहने लगे, हा उला कौमुन तखदु मिन दूनिही आलिहा, ये जो हमारी कौम है ये तो अल्लाह के सवा दूसरे माबूद बना बैठे हैं, आखिर इन्होंने इनको माबूद बनाया
تو ان پر کوئی واضح دلیل بھی تو لاتے، واضح دلیل کیوں نہیں لاتے؟ بڑے ظالم ہیں جو لوگ اللہ پر جھوٹ باندھتے ہیں۔ پھر آپس میں کہنے لگے، جب تم اپنی قوم سے جدا ہو جاؤ گے اور صرف اللہ کی عبادت کرنا چاہتے ہو تو پھر کسی غار میں جا کے پڑ جاؤ، کسی غار میں جا کے ٹھکانہ پکڑو، اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے، اللہ تعالیٰ تمہارے لیے اپنی رحمت کو پھیلا دے گا اور ضرور تمہارے لیے کوئی آرام کا راستہ نکالے گا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب وہ غار میں سو رہے تھے تو 309 برس بہت بڑا عرصہ ہوتا ہے، تو آخر دھوپ، سورج بھی نکلتا تھا، دھوپ بھی پڑتی تھی، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ سورج جب طلوع ہوتا تھا تو ان کی غار کے پاس سے ایسے بچ بچا کے گزر جاتا تھا کہ اس سورج کی دھوپ ان پہ نہیں پڑتی تھی۔ لا محالہ اگر دھوپ پڑتی تو وہ جاگ جاتے، دھوپ پڑتی تو ان کے کپڑوں پہ اثر ڈالتی، ان کے جسم پہ اثر ڈالتی اور ان کا جسم خراب ہوتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایسا نظام بنا دیا کہ جب دھوپ نکلتی تھی تو دھوپ ان پر نہیں پڑتی تھی، ادھر ادھر سے گزر جاتی تھی اور غار میں غار کے اندر ایک میدان کسی جگہ تھی، اس میں وہ لیٹے ہوئے تھے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ میری نشانیوں میں سے ایک عظیم الشان نشانی ہے، اللہ جس کو ہدایت دے وہی ہدایت پاتا ہے، اللہ جسے گمراہ کرے تو کوئی اس کو راہ دکھلانے والا، کوئی اس کو ساتھی نہیں ملتا۔ تو یہ اصحاب کہف کا واقعہ ہے، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر اس کو بیان کیا ہے امت مسلمہ کو یہ سمجھانے کے لیے کہ اگر ایمان کہیں خطرے میں پڑ رہا ہو تو وہاں سے ہجرت کرنا ضروری ہے اور وہاں سے اپنے ایمان کی حفاظت ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے ایمان کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اللہم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ ربنا ہب لنا من لدنک رحمۃ وہیئ لنا من امرنا رشدا۔ ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما۔ آمین۔ صلی اللہ علی النبی۔